दोस्तों, आप में से बहुत से लोग ये जानते होंगे कि अमेरिका ने 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा पर एटम बम गिराया था। लेकिन आप में से बहुत कम लोग ये जानते हैं कि ये बम जमीन पर नहीं बल्कि जमीन से 600 मीटर ऊपर ऊंचाई पर फटा था। बम ने तकरीबन 4000 डिग्री सेल्सियस तक गर्मी पैदा की। इतना ज्यादा दर्जा हरारत स्टील को भी आराम से पिघला सकता है। तो आप समझ ही चुके होंगे कि इंसान पर क्या गुजरी होगी। दोस्तों, इस बम के फटने के सिर्फ 43 सेकंड में शहर के मरकज का 80% हिस्सा तबाह हो गया और 70,000 से 80,000 लोग फौरी तौर पर मारे गए। और दोस्तों, इसके बाद 9 अगस्त 1945 को नागासाकी पर बम गिराया गया, जिसमें 70,000 से 1,35,000 लोगों का नामो निशान मिट गया।